हेलो एंड वेलकम टू तमन्स किचन। आज हम आप लोगों के साथ मटन करी बनाने की रेसिपी शेयर करेंगे। इसको बनाने के लिए हमने लिया है 800 ग्राम मटन, जिसे अच्छे से धो लिया है। 5 मीडियम साइज प्याज बारीक कटा हुआ, 2 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया 2 छोटा चम्मच, मिर्च 1 छोटा चम्मच, कश्मीरी मिर्च 1 छोटा चम्मच, हल्दी 1 छोटा चम्मच, गरम मसाला 1 छोटा चम्मच, नमक 1 छोटा चम्मच, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच जीरा और खड़े मसाले में 2 तेज़पत्ता, 2 बड़ी इलायची और 1 दालचीनी। गैस पर हमने कुकर रखा है और उसमें 2 बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम खड़े मसाले डालेंगे। अब हम इसमें खड़ा मसाला डालेंगे। खड़े मसाले को डालकर इस तरह से थोड़ा सा चला लें। जैसे ही ये चटक जाएगा तो फिर हम प्याज डालेंगे। अब ये चटक चुका है, इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज डालकर इसे हमें 50% कुक करना है। इसको बीच बीच में चलाते रहें और फ्राई करते रहें। बीच बीच में चलाते हुए इसे हमें अभी और फ्राई करना है, जब तक इसका कलर पिंक ना हो जाए तब तक इसे हमें इसी तरह से चलाते रहना है। अब प्याज अच्छे से फ्राई हो चुका है। जब इस तरह का हो जाए तो फिर हम बचे हुए मसाले को डालेंगे। पहले अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेंगे। डालकर इसे 2-3 सेकंड तक हम भूनेंगे। मटन डालेंगे। गैस को अभी हाई रखेंगे। मटन डालकर अच्छा भूनेंगे जब तक इसका भी कलर चेंज ना हो जाए। अब मटन अच्छे से भून चुका है, इसे एक बार और चला लेंगे। अब हम सूखे मसाले डालेंगे।
से डालकर थोड़ा सा पानी डालेंगे। सूखा मसाला जल्दी जल जाता है तेल में जाने के बाद। अच्छा भूनेंगे, मसाला जितना भूनेंगे उतना टेस्ट अच्छा आएगा। अब मसाला अच्छे से भून चुका है। इसमें अब हम पानी डालेंगे। पानी बहुत ज़्यादा एक साथ ना डालें। बस इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना। कुकर को बंद कर देंगे और एक सीटी जैसे ही आ जाएगा गैस को सिम कर देंगे। एक सीटी आ चुका है, गैस को सिम कर देंगे और 5 मिनट पकाएंगे। अब 5 मिनट हो चुका है, गैस को बंद कर देंगे और कुकर को खोलेंगे नहीं। जब प्रेशर निकल जाएगा तब फिर हम इसे खोलेंगे। अब प्रेशर निकल चुका है, हम कुकर को खोलेंगे। इसमें फाइनली गरम मसाला डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। और एक बार चेक कर लेना है मटन को गला है या नहीं। नहीं अगर गला है तो उसे 1-2 सीटी और दे लेना है। बस ये हो चुका है, अब इसको हम सर्व कर लेंगे। मटन करी तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।